ओके तो गाइस अभी ना इसका एक एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ। ये एकदम ब्रांड न्यू पल्सर N250 है विथ सम न्यू अपग्रेडेशन। जैसे कि ये USB फॉक्स हो गया है, 110 mm का टायर बड़ा साइज बढ़ा दिया है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ एक चीज़ मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे शो कर रहे कि नहीं, ये देखिए आप देख पा रहे कि नहीं, ट्रैक्शन कंट्रोल भी दिया गया है इस गाड़ी पे, है ना। तो लेट्स लिसन टू दी हार्ट ऑफ दिस मशीन।